कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप पर यह खुलासा है। कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप को लेकर सनसनीखेज खुलासा यह है कि 48% जहरीला केमिकल मिला है। रिपोर्ट के अनुसार यह खबर हम आपको बता रहे हैं। तमिलनाडु सरकार की जांच रिपोर्ट में यह खुलासा हुआ है। तमिलनाडु के जांच के बाद मध्य प्रदेश सरकार का यह फैसला है कि मध्य प्रदेश में कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप की बिक्री पर तत्काल प्रभाव से बैन लगा दिया गया है, रोक लगा दी गई है। सिरप बनाने वाली कंपनी के सभी प्रोजेक्ट्स मध्य प्रदेश में बैन कर दिए गए।